ये लोडिंग रक्षा है चांडियों का, ये खड़ा है। इसमें मसला ये आया कि इसके ये बुश जो है ना ख़त्म हो गए थे। अभी ये मैंने बुश वगैरह लगवाए हैं इसके तो, और इसके अलावा इसका जो है वो रॉकर प्लेट जो है टूटी हुई थी, उसको भी ये चांडियों वेल्ड करवा के लाए, लेकिन वेल्ड मज़ेदार नहीं हुआ है। और इस पर पहले किसी ने काम किया था तो बोगली ऑयल वाली जो है वो इधर लगाई हुई है, हालांकि ऑयल वाली बोगली यहाँ लगाई जाती है। तो अभी हम इसको फिटिंग करके देंगे, इंशाल्लाह इसका काम जो है ना वो ओके हो जाएगा। और एक ये बैठा हुआ, इसने कबाड़ा किया सबसे ज़्यादा। कौन है ये? बड़वा, ये बड़वा। हाँ, सही।